अल्लाह इज़्ज़त का बेहद करम है एहसान है कि अल्लाह पाक ने हमें आज एक मुबारक नस्बत पर जमा फरमाए हैं अल्लाह ताला इसे अपनी में तबूल फरमाए और हमारी इस शिरकत को अल्लाह ताला हमारे लिए जरिया में बनाए। मेरे अजीज अल्लाह वालों की तो जो हाथ और उनके फिलूस हमें देखने को मिलते हैं कि जहां अल्लाह वालों की निगाह पड़ती है हाथ उठते हैं तो अल्लाह ताला वहां से दीन के चश्मे जारी सारी फरमा लेते हैं आज से कमोपेश दस साल पहले यहाँ हम आए थे और हमारे हजरत जी नबर महू हजरत की फिकर पर और हजरत की दुआ पर मुफ्ती साहब की जेर सरपरस्ती हम लोग जब यहाँ आए तो यहाँ आकर इस मकतब की उस्मान बिन अफान की दाग बेड़ डाली उनकी दुआओं की बरकत मुफ्ती साहब की सरपरस्ती में और कारी शौकत साहब की मेहनत से आज ये गुलशन जो चमक रहा है दमक रहा है देखकर बेहद खुशी हुई हमारी सोचों से ज्यादा हमने दस साल पहले और आज सोचा नहीं था कि माशाल्लाह से है लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 12 बारह बच्चों ने कुरान पाक मुकम्मल फरमाया है और इस तरह सलीका मंदी तो एक बात याद रखें लोग बहुत सारे लोग काम करते हैं लेकिन साल दो साल चला और फिर खत्म हो गया हादसा की नजर हो गया लेकिन इस काम के पीछे अहरुल्लाह की तोजोहत और दुआएं होती हैं अल्लाह उसको रोज बरोज बढ़ाते हैं वो रुकने नहीं पाता और इनशाला हम उम्मीद रखते हैं अल्लाह के फजर व करम से ये जो दीन का चश्मा है ये सिर्फ इस इलाके के लिए नहीं बल्कि इस बस्ती के लिए नहीं पूरे इलाके के लिए अल्लाह इसको बेहतरीन चश्मे की सूरत में जारी और सारी फरमाइंदे और अल्लाह हमें अपने अकाब के साथ बजुर्गान दीन के साथ सुलाहा के साथ जो हमारे बच्चों की तरबियत कर रहे हैं हमारे बच्चों को फेद की तमीज़ दे रहे हैं अच्छे बुरे की तमीज़ दे रहे हैं ये हकीकत में हमारे ये है। मोहसिन हैं, हमारे ये इस हैं ये बेहतरीन लोग हैं मेरे कहने से बेहतरीन नहीं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। फरमाया बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान पढ़ाता है या पढ़ता है या जो उनके साथ मोहब्बत करता है तो हम इनके साथ मोहब्बत इनके साथ तान अपने बुजुर्गों के साथ ताल्लुक इंशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से इस जगह का कारी साहब का बुजुर्गों के साथ ताल्लुक हुआ तो ये चमकने लग गई अगर हम में से हर एक का अहल्लाह के साथ ताल्लुक होगा तो अल्लाह हमारे दिलों को भी चमका देंगे हमारे घरों को भी चमका देंगे देखो भाई मैं एक, एक बात कह के बात को खत्म करता हूं वक्त इतना नहीं है कोयले जलाने हो कोयले जलाने हो तो पहले एक कोयले को आग लगाते हैं जब एक कोला आग पकड़ लेता है तो बाकी कोयले को उसके साथ जोड़ के रख देते हैं वो उस एक की बरकत से सब रोशन हो जाते हैं और सब में आग जलने लगती है अगर हम किसी तरह से अल्लाह वालों के साथ दीनी इदारों के साथ मसाजिद के साथ के साथ जुड़ेंगे तो इन फैज अल्लाह ताला हमारे घरों में और हमारी अपनी ज़िंदगी में हमारी बस्तियों में अल्लाह जारी और सारी फरमाएंगे आज कितनी बड़ी खुश नसीबी की बात है कि माशाल्लाह से इस जगह से बारह बच्चों ने कुरान पाक मुकम्मल फरमाया है तो ये कितनी बड़ी शहदत है अब ये बारा आगे कई बारह को तैयार करेंगे तो तायामत बढ़ता चला जाएगा अल्लाह हमारी दुआ है अल्लाह ताला आप हजरात की मेहनतों को काविशों को ख़िदमात को ख़ास तौर पर कारी शौकत साहब की ख़िदमात को मेहनतों को और हमारे हज़रत मुफ्ती साहब दामद बरकत मलारिया इनकी सरपरस्ती तवज्जो दुआएं अल्लाह ताला इन्हें अपनी बारगाह में कबूल फ़रमाए और इस कच्चे के इलाके में जितने भी मकातब हैं रब करीम इन्हें हमारे हज़रत जी मरकद मरात बहू के लिए बेहतरीन सद जारीया बनाए वमा मारे न